दोस्तों नमस्कार, प्रणाम, सत श्री अकाल, आदाब। मैं दिनेश रावत देवभूमि उत्तराखंड से आप सभी का स्वागत करता हूं आज हिमाचल की वादियों से। तो दोस्तों कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूं सभी स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे और अपने परिवार संग तंदुरुस्त होंगे। तो दोस्तों मेरा आज का ब्लॉग हिमाचल की वादियों का है। हिमाचल की वादियों में हरियाली के बीच में सेब की फसल की आखिरी तुड़वाई सीज़न की और पर्यावरण का आनंद लेते हुए मेरे ब्लॉग का भी आनंद लें और अंत तक बने रहें। जो भी पर्सन नए आएंगे तो वो चैनल को भी ज्वाइन कर लें और अप्रिशिएट करें। धन्यवाद। दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि बांसुरी की धुन आपको अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी हो तो आगे भी ब्लॉग में बन रहे हैं। धन्यवाद। और अब मेरे उत्तराखंड के प्रसिद्ध गाने की धुन को सुनते हुए एंजॉय करें और ब्लॉग का आनंद लें। डाली डाली फूलों की तुझको बुलाए रे मुसाफिर मेरे उत्तराखंड में। बादलों की ओर के ओढ़नी वादियां गीत सुनाए मीठे मीठे मेरे उत्तराखंड में। हो पिजोरे मेरे पहाड़ को, पिजोरे मेरे पहाड़ को। ठंडो पानी ठंडो पानी ठंडो पानी ठंडो
दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि आपको मेरा ब्लॉग अच्छा लगा होगा, पसंद आया होगा और पर्यावरण का आनंद भी लिया होगा। तो दोस्तों ब्लॉग में अंत तक बने रहने के लिए आपका दिल से धन्यवाद, शुक्रिया, आदाब। और यूं ही अप्रिशिएट करते रहें और यूं ही जुड़े रहें और यूं ही एक दूसरे के साथ कंधे से कंधा मिला के चलते रहे। धन्यवाद आपका। मिलते हैं अगले ब्लॉग में।